एक्सेस है और एक्सेस 125 BS4 है और इसमें गियर बॉक्स में आवाज बहुत आ रहा था और इसका मैं साउंड सुनाता हूँ गियर बॉक्स आवाज। तो इसको खोलते हैं, खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ कि, और ये इसका टोटल चक्कर है और ये इसका एक्सल हो गया। तो ये सामान टोटल ले लिया मैंने और इसका ये 6 बेरिंग है, एसकेप कंपनी का बेरिंग है और ये इसका होलसेल है। ये टोटल सामान आपको 6000 से 6500 का सामान आ जाएगा। एक्सेस BS4 है तो आपका, चलिए तो इसको फिट करते हैं और वीडियो को शेयर कर देना। तो ये चक्कर फिट कर लिया है तो फटाफट इसको फिट करते हैं। तो दोस्तों फाइनली मैंने इसको फिट कर लिया। फिट करने के बाद इसका व्हील घुमा के दिखा रहा हूँ। पहले मैं व्हील घुमा रहा था तो साउंड सुनाया, अब ये साउंड सुना। पहले पूरा व्हील घुमाता था, खचर खचर आवाज आ रहा था। तो टोटली मैंने इसमें काम कर लिया है। तो चलिए वीडियो को शेयर कर देना।